So today we are doing remaining exercise of lesson number 4. As you all know, in our previous class we have completed idioms. So today let's revise it again. First idiom is down to the wire, which means the result will not be decided or known until the very end. Means कोई भी result है वो अभी तक decide नहीं हुआ है until very end. Across the board. Second idiom is across the board, which means involving everyone or everything in a company. Whether you are doing anything or for anyone, तो आपको सबको ही involve करना है. And third is drop the ball, which means drop the ball means to make a mistake and ruin something that you are responsible for. To make a mistake, कोई mistake कर देना, to create a mistake and ruin something, यानी सब कुछ बर्बाद कर देना that you are responsible for, जिसके लिए आप responsible थे. Next is out of someone's league, which means to good for someone, यानी किसी के लिए अच्छा होना. Okay? And fifth and last one is sticky wicket. It means a difficult situation. Sticky wicket means a difficult situation. Then second question is frame sentences using each of the idioms you learned in exercise A above. So we have to make sentences which we have already completed in our previous class. So next topic is about sentences. Read these sentences. Now we need to read the sentence. I did not finish the book because it was uninteresting. कि मैंने ये बुक नहीं पढ़ी बिकॉज इट वॉज अनइंटरेस्टिंग, बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं थी. दिस सेंटेंस इज मेड अप टू पार्ट्स. नाउ व्हाट काइंड ऑफ टू पार्ट्स? आई डिड नॉट फिनिश द बुक, फर्स्ट पार्ट इज हियर एंड वी एडेड विद कंजंक्शन बिकॉज. बिकॉज इट वॉज अनइंटरेस्टिंग, क्योंकि ये बहुत ही अनइंटरेस्टिंग बुक थी. तो हमने इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया है. एज यू कैन सी ओवर हियर, आई एम ड्रॉइंग अ लाइन. I did not finish the book. It is the first part, and because it was uninteresting, it is second part. So the sentence is divided into two parts. Both these parts have a finite verb or and a subject. यानी दोनों में subject मिलेंगे आपको, finite verb मिलेगी. Such group of words are called clauses. Now अभी आपके last time आया था class में कि what is clauses. Okay, मैंने आपको बताया था कि अभी higher level है, clauses आएंगे. तो देखिए आपके clauses भी आ चुके हैं. Clauses क्या है? Clauses is a part of sentence. आप जैसे phrase पढ़ते हो वैसे ही clauses है, but phrase से थोड़ा different है. A clause is any group of word that contain a subject and a verb. अब clause में हमेशा ध्यान रखिएगा subject and verb जरूर होगा. एक subject होगा और एक verb होगा, that is clause. अब यहाँ आप देख सकते हैं I is subject, finish is a verb. Again it is a subject and was is a helping verb. So यहाँ पर आप देख लेंगे कि एक clause में आपको क्या मिलेगा, subject and verb. Without subject and verb clauses are incomplete. Okay? Subject और verb के बिना clauses incomplete होते हैं. So class, you can see over here. Now read these sentences. They live in this apartment. वो इसी apartment में रहते हैं. Next is Tushar eats a sandwich. Tushar क्या खाता है? रोजाना एक sandwich खाता है. Okay? Each of these sentences is a क्लॉज एंड ए सिंपल सेंटेंस. अब सिंपल कैसे हुआ आप समझेंगे कि यहाँ तो मैम क्लॉज तो है, ऊपर वाले तो सिंपल थे नहीं. तो यहाँ मैं आपको बता देती हूँ ये कभी किसी से भी नहीं जुड़ रहा है. जब भी कोई सेंटेंस किसी कंजंक्शन से जुड़ता है तो हम उसे समझेंगे कि ये सिंपल सेंटेंस है या फिर कंपाउंड सेंटेंस है. ओके तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे आगे. ओके क्लॉज के पार्ट है, पहला पार्ट आ गया सिंपल सेंटेंस. तो यहाँ पर क्या हो गया, ये वाला सेंटेंस सिंपल है बिकॉज यहाँ पर सिंपलिसिटी में एक ही क्लॉज है और एक ही सब्जेक्ट और एक ही वर्ब दी गई है. देखिए दे इज सब्जेक्ट एंड लिव इज वर्ब. अब इसके अलावा यहाँ पर कोई सब्जेक्ट एंड वर्ब नहीं है, दैट्स व्हाई वी कॉल इट सिंपल सेंटेंस. रीड दीज सेंटेंसेस. नाउ रीड फर्दर सेंटेंसेस. आई हैव ब्रॉट होम सैंडविचेस एंड वी विल ईट देम फॉर डिनर. मैंने क्या खरीदे थे, सैंडविच खरीदे थे एंड नाउ विल ईट देम
फॉर डिनर, और हर महीने कब खाएंगे, डिनर में खाएंगे। आई लाइक प्लेइंग क्रिकेट, मुझे प्ले करना बहुत अच्छा लगता है, बट आई एम नॉट फॉन्ड ऑफ फुटबॉल। लेकिन मुझे फुटबॉल बिल्कुल भी पसंद नहीं है। फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है पसंद होना। ओके, द हाईलाइटेड पार्ट इन द अबव सेंटेंस आर इंडिपेंडेंट क्लॉजेस। यहाँ पे क्या है, ये क्लॉजेस इंडिपेंडेंट क्लॉजेस है दैट कैन स्टैंड ऑन देयर ओन। इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को हम प्रिंसिपल क्लॉज भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रिंसिपल क्लॉज। अब आप समझ सकते होंगे प्रिंसिपल नेम से ही आपको ध्यान आ जाएगा कि हाँ ये किसी पर डिपेंड नहीं होते हैं, खुद से ही वर्क करते हैं। दैट्स व्हाई वी कॉल देम इंडिपेंडेंट क्लॉज, कि काम मैंने ही किया है, मैं किसी पर डिपेंड नहीं हूँ, दैट इज इंडिपेंडेंट। ओके, सो दिस इज called independent clause, and independent clause का second name हम कह सकते हैं principal clause. These independent clause have been joined by coordinating conjunction. अब class आपने पहले conjunction पढ़े होंगे, conjunctions के कुछ part होते हैं, so here coordinating conjunction is a part where we add and but. हम ज़्यादातर किसका use करते हैं coordinating conjunction में, and और but का। तो आपको यहाँ पर एक clue मिल गया है कि जब भी हम independent clause की बात करेंगे, it is connected with and or but, या तो and से connect होगा या फिर but से connect होगा, that is called coordinating conjunction. और हमेशा coordinating conjunction independent clauses के लिए ही use किया जाता है. The sentence given above are the compound sentence. और अगर हम sentence की बात करें तो ये एक compound sentence है, क्योंकि इसको किससे हमने add किया है, and और but से। तो आप समझ जाएंगे इंडिपेंडेंट क्लॉज और कंपाउंड सेंटेंस हमेशा यूज किसके लिए होंगे, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन जिसमें हम यूज करेंगे एंड या बट। अ कंपाउंड सेंटेंस कंटेन टू इंडिपेंडेंट क्लॉज एज वी हैव ऑलरेडी रेड। यहाँ पर देखिए दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस है, कंपाउंड सेंटेंस में हमेशा दो इंडिपेंडेंट क्लॉज होते हैं और जॉइंड बाय अ कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, या फिर इसको अपनी लैंग्वेज में कह सकते हैं जॉइंड बाय एंड या फिर बट। आ गया समझ में सभी को, आई होप ये क्लियर हो गया है। कंपाउंड सेंटेंस में हमेशा टू क्लॉजेस होते हैं, और वो भी कौन से होते हैं, इंडिपेंडेंट, जिसे हम प्रिंसिपल क्लॉज भी कहते हैं। ओके, दैट इज कंपाउंड सेंटेंस। स्टेट वेदर दीज सेंटेंस आर सिंपल और कंपाउंड। नाउ यू नीड टू फाइंड आउट वेदर द सेंटेंस आर कंपाउंड और सिंपल। हमने पढ़ा था सिंपल सेंटेंसेस में हमेशा क्या होगा, एक ही क्लोज होगा, यानी एक ही सब्जेक्ट और एक ही वर्ब। वेयर एज इन कंपाउंड सेंटेंसेस देयर विल बी टू क्लॉजेस, और टू कौन कौन से होंगे, इंडिपेंडेंट क्लॉजेस होंगे। तो आप मुझे बताइए, फर्स्ट इज नीता इज नीरज सिस्टर। तो यहाँ आप मुझे बताएंगे कि कौन सा सेंटेंस है, नीता इज नीरज सिस्टर। सो हियर यस राइट गेस, इट इज सिंपल। ओके, सिंपल क्यों है, बिकॉज वी नीड हियर ओनली वन क्लॉज, मतलब एक सब्जेक्ट और एक वर्ब। करण गॉट टू द स्टेशन इन टाइम बट द ट्रेन वॉज लेट। नाउ हियर यू विल फाइंड विच सेंटेंस इज दिस, इट इज कंपाउंड सेंटेंस। व्हाई इट इज कंपाउंड सेंटेंस, बिकॉज वी हैव टू क्लॉजेस एंड जॉइंड बाय कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन विच इज बट। ओके एवरीवन, the baby dropped its rattle and started crying. Again it is compound because here we have two clauses and joined with and. This bed is soft and warm. अब यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ भी एंड है, बट नहीं बेटा यहाँ दो क्लॉजेस नहीं है, that's why it is only simple sentence. The computer was on but no one was using it. There are two clauses. Two clauses means दो subject and दो verb, and which is joined by but. But is a coordinating conjunction. That's why it is compound sentence. And last is the town hall was destroyed by the last earthquake, but the war memorial was not damaged. So again, it is compound sentence. I hope this is clear to you all. जैसा कि हमने अपनी exercise में पढ़ा कि simple sentences हमेशा stand करते हैं only one clause पर, और compound sentences हमेशा stand करते हैं two clauses के साथ, और किससे जुड़े हुए होते हैं, coordinating conjunction which are but and and. Okay everyone, I hope this exercise is clear to you all. So next question is again related to the sentences. Combine these pairs of sentences as directed in the bracket.
Now we need to combine as following. Okay, my wife was there, I said nothing. So let's do it. So the answer is in front of my wife, I said nothing. तो हमने इसको क्या बना दिया? एक simple sentence बना दिया है. Okay? In front of my wife, I said nothing. अब आपको क्या करना है? दो sentences दिए हुए होंगे. उसमें आपको बता दिया जाएगा इसको या तो सिंपल में कन्वर्ट कीजिए या फिर इसे कन्वर्ट कीजिए आप कंपाउंड में. और सिंपल में कन्वर्ट करना है तो हमें कोई भी कंजंक्शन यूज नहीं करना है. ओके, बी केयरफुल अबाउट इट. नेक्स्ट इज आई वॉज ऑन माई वे होम आई मेट अ स्ट्रेंजर. नाउ यू नीड टू चेंज इट इन टू कंपाउंड सेंटेंस. तो कंपाउंड में आपको ध्यान आ रहा होगा कि हमें क्या यूज करना है, या तो हम यूज करेंगे बट या फिर हम यूज करेंगे एंड. सो आई वॉज ऑन माई वे होम बट आई मेट अ स्ट्रेंजर. ओके, हियर वी कैन अप्लाई एंड ऑल्सो एंड आई मेट अ स्ट्रेंजर कि मैं एक स्ट्रेंजर से भी मिला. कम इन टू द हाउस स्टे आउटसाइड. Again, we need to change it into compound sentence. Coming to the house or stay outside. Now, आप confused हो रहे होंगे और मैम ने कहां से apply कर दिया है. Or is also a coordinating conjunction. Okay? ऐसा नहीं है but और and ही हमें apply करने है. Coordinating conjunction में so भी आता है, or भी आता है, because भी आता है, but भी आता है, and भी आता है. Okay? और भी कई है जो coordinating conjunctions में apply किए जाते हैं. Rita won a prize. She was very happy. तो simple sentence में कैसे बनाएंगे? Rita was happy to win the prize. यानी meaning हमारी change नहीं होनी चाहिए, same रहनी चाहिए. बस हमें इसको या तो simple में change करना है, या फिर compound में change करना है. Next is the way was long, the wind was cold. Compound sentence. So the answer like this: the way was long and the wind was cold. So, आप देखिए यहाँ पर दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस हैं और इसको हमने अप्लाई किसके साथ किया है, ज्वाइन किसके साथ किया है, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन के साथ ज्वाइन किया है. आई कुड नॉट सिट डाउन, आई कुड नॉट लाई डाउन. यू नीड टू चेंज इट इन टू सिंपल सेंटेंसेस. सो वी हैव ओनली वन सेंटेंस इन हियर, वन क्लोज के साथ हमें इसको यूज करना है. सो आई कुड नॉट सिट और लाई डाउन. मैं नहीं बैठ सकता यहाँ पर और ना ही लेट सकता हूँ. ओके, My mother was very angry. She scolded me. Simple sentence में use की करेंगे हम इसको. In her anger, my mother scolded me. ये हो गया हमारा एक ही sentence के साथ आ गया, एक subject और एक verb. Rohit is ill. He could not pass the medical examination. Again, you need to change it into compound sentence. Rohit is ill, so he could not pass the medical examination. So is also a coordinating conjunction. Okay class? अब ये exercise करने के लिए आपको conjunction पूरे proper तरीके से आने चाहिए, क्योंकि हमने सिर्फ book में कितने conjunction पढ़े? Only two. कौन-कौन से? But and. But यहाँ पर हमारे पास coordinating conjunction बहुत सारे होते हैं, तो वो आपको आने चाहिए, तभी आप ये exercise clear कर पाओगे. Okay everyone? So I hope these two exercises are clear to you all. Here we have completed our lesson number 4.